वर्लपूल के आइस मैजिक फ्रेश रेंज 215 एंड अबव कैपेसिटी में अवेलेबल है। वर्लपूल के आइस मैजिक फ्रेश सीरीज के रेफ्रिजरेटर में 6 सेंस फ्रेश कंट्रोल टेक्नोलॉजी है जो 7 दिन तक फल और सब्जियों को फ्रेश रखता है। इन रेफ्रिजरेटर में इंसुलेटेड कैपिलरी टेक्नोलॉजी है जो फ्रीजर के टेम्परेचर को -26 डिग्री तक पहुंचा देता है। इनमें 2 गुना तेजी से पानी ठंडा हो जाता है। यही नहीं, पावर कट के दौरान 12 घंटे तक रेफ्रिजरेटर के अंदर ठंडक को बरकरार रखता है। इंसुलेटेड कैपिलरी टेक्नोलॉजी के कंप्रेसर भी बेहतर तरीके से काम करते हैं। इसमें एडवांस मॉइस्चर कंट्रोल नोब है जो वेजिटेबल में नमी को बरकरार रखता है। इसके हनीकॉम्ब क्रिस्पर कवर मॉइस्चर को लॉक करता है और इस बात का ध्यान रखता है कि सब्जियों में पानी ना गिरे। ये सब्जियों को 7 दिन तक गार्डन फ्रेश रखता है और इन सभी फीचर्स के साथ यह रेफ्रिजरेटर आपके घर के लिए एक सही चॉइस